एक रात एक ट्रक ड्राइवर गैस सिलेंडर लेकर जंगल के रास्ते जा रहा था। अचानक सड़क पर एक बड़ा पेड़ गिरा हुआ था। ड्राइवर ने सोचा थोड़ा पास जाकर देखता हूं। तभी पीछे से एक शेर जोर से दहाड़ा और सीधे ट्रक के ऊपर कूद गया। डर के मारे ड्राइवर ने तुरंत ब्रेक लगा दी। अगले ही पल उसने देखा कि आगे गहरी खाई थी। अगर शेर ट्रक पर न कूदता तो ट्रक नीचे गिरकर फट जाता। ड्राइवर ने कांपते हुए कहा, आज इस शेर ने मेरी जान बचाई। सच में ये जंगल का राजा है।